Class 7, Civics Chapter 1, Democracy and Government. In this video, we are going to learn about government, what is government and different forms of government. Now, let's start. What is government? So, if you define government in simple terms, a group of people managing the affairs of a country is called a government. To run a country, to maintain relationship with other country or affairs of a country is called a government. Now we'll see the function of government, few functions like protect the boundaries of country and maintain the peaceful relationship with other countries, govern the country according to the law of the land, build the infrastructure of the country, look after the welfare of the people by providing education and health services. What is government? Sarkar. Kya hai sarkar ka role? To sarkar ka role ye hai ki pehle apne nagrikon citizens ki raksha karna, apne desh ki raksha karna, borders, seemaon pe shanti aur दूसरे देशों से एक अच्छा रिलेशन, एक अच्छे संबंध स्थापित करना, गवर्न द कंट्री अकॉर्डिंग टू द लॉ एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन और रूल बुक ऑफ दैट पर्टिकुलर कंट्री, मेंटेन लॉ एंड पीस इन सेम कंट्री, बिल्ड द इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर लाइक रोड्स, हॉस्पिटल्स, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम डेवलप करना, एंड लुक आफ्टर द वेलफेयर ऑफ पीपल बाय प्रोवाइडिंग एजुकेशन एंड हेल्थ सर्विसेज, लोगों को शिक्षा और स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराना, ये गवर्नमेंट का रोल होता है. द इंडियन गवर्नमेंट इज अ यूनियन इज अ सेवरिन द इंडियन यूनियन इज अ सेवरिन सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक विथ अ पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट. इन इंडिया वी फॉलो पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट, संसदीय सरकार, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, दे रन द कंट्री, एंड आवर पार्लियामेंट इज मेड अप ऑफ थ्री पार्ट्स. फर्स्ट द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, सेकेंड द लोकसभा, एंड थर्ड इज द राज्यसभा. All three of them together form parliament, or in Hindi, Sansad. We have government at the national level called the central government, and the state level government. The government of India is divided on the basis of center, that is known as central government, in Hindi, Kendra Sarkar, jo Delhi se रूल करते हैं पूरे भारत पे, और स्टेट गवर्नमेंट, राज्य सरकार, राज्यों के जो राजधानियां हैं वहाँ पे जो मुख्यमंत्री हैं वो स्टेट गवर्नमेंट को संभालते हैं. वी ऑल्सो हैव लोकल सेल्फ गवर्नमेंट इन सिटीज, टाउन्स एंड विलेजेस. शहरों में, कस्बों में, गाँव में सेल्फ गवर्नमेंट होती है इन फॉर्म ऑफ नगर पालिका, इन विलेजेस ग्राम पंचायत, ग्राम सभा. नाउ विल सी द थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट. गवर्नमेंट रन्स विद द हेल्प ऑफ थ्री ऑर्गन्स लाइक द लेजिस्लेचर विच मेक्स द लॉ, विधायी शक्तियां, संसदीय शक्तियां जो नियम बनाते हैं, रूल्स बनाते हैं, दे आर मेकिंग द लॉ, नोन एज लेजिस्लेचर. सेकेंड इज द एग्जीक्यूटिव, इन हिंदी कार्यकारी, दे इम्प्लीमेंट्स द लॉ, जो नियम बनाए गए, जो रूल्स बनाए गए उनको लागू करवाना, उनको एक्टिव करवाना, दैट इज द मेन जॉब ऑफ एग्जीक्यूटिव, कार्यकारी. थर्ड इज द जुडिशियरी related to justice, our courts etc. Make sure that the laws are obeyed.
Now here we'll see different types of government. Different types of government they majorly divided into three categories. First one is authoritarian, which includes monarchy. Monarchy is further divided into constitutional monarchy and absolute monarchy. After that, oligarchy. Third is the theocracy. Fourth is the dictatorship. This comes under authoritarian government, whereas two others are, first one communist and democracy is also the part of a government. Now we'll see one by one in detail. Let us clarify more. Monarchy is further divided: absolute monarchy and constitutional monarchy, communist government and democratic government. Now we'll start with democratic government. Democrats means the rule by the common people or the people of that particular country. Democratic government. Loktantra, sarkar, जिसमें लोगों को अपना वोट डालने का अधिकार होता है, उनको अपनी सरकार, अपने रिप्रेजेंटेटिव, अपने प्रतिनिधि चुनने का अधिकार होता है. एज पर द अब्राहम लिंकन, फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ यूएस अब्राहम लिंकन, ही कोट्स, गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल एंड फॉर द पीपल. एज अब्राहम लिंकन के अनुसार सरकार क्या है? सरकार जो लोगों द्वारा, लोगों के लिए और लोगों के हित में कार्य करे, वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कहलाती है. पीपल हैव पावर्स इन दियर हैंड. इन डेमोक्रेसी पीपल, लोगों के पास में अपना चॉइस, अपनी इच्छा प्रकट करने का, बताने का पूरा अधिकार होता, पूरे राइट्स होते हैं. नाउ वन वर्ड इज देयर, कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन इन हिंदी नोन एज संविधान. इन सिंपल टर्म वी कैन से इट एज अ रूल बुक, नियमावली, जिसमें रूल्स एंड रेगुलेशन लिखे होते हैं. अगर कोई रूल को ब्रेक करेगा, नियम को, रूल्स को तोड़ेगा, तो ही और शी विल बी पनिश्ड एज पर द रूल्स. सो वी कैन से कॉन्स्टिट्यूशन गारंटीज राइट्स, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस. कॉन्स्टिट्यूशन इज अ बुक विच प्रोवाइड अस और सिटीजन्स ऑफ दैट पर्टिकुलर कंट्री राइट्स, अधिकार. उनको उनके अधिकारों के बारे में बताती है और उनको एक प्लेटफॉर्म देती है जहां पे वो फ्री और फेयर इलेक्शन, अपना वोट डाल सके, मतदान कर सके, अपने रिप्रेजेंटेटिव को सिलेक्ट कर सके. नाउ हियर देयर आर टू फॉर्म्स ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट. प्लीज फोकस. फर्स्ट वन इज अ डायरेक्ट डेमोक्रेसी, सेकेंड वन इज अ इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी. इन डायरेक्ट डेमोक्रेसी पावर ले इन असेंबली ऑफ ऑल पीपल, वेयर एज इन इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी ग्रुप ऑफ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स गवर्न. डायरेक्ट डेमोक्रेसी में जो संसद है, जो सभा है, असेंबली, उनको पूरा राइट है डिसीजन लेने का, रूल्स बनाने का, लॉ बनाने का. बट इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी में जो हमारे चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जैसे हम इंडिया में वोट डाल के अपने विधायक, अपने सांसद चुनते हैं, तो वो जाके सब जो इलेक्टेड मेंबर होते हैं वो सरकार को चलाते हैं. तो दैट इज नोन एज इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी. विल सी डेफिनेशन ऑफ और इंट्रोडक्टरी पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी. द वर्ड डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी मीन्स लोकतंत्र, मीन्स रूल बाय द पीपल, लोगों के द्वारा शासन.
इट कम्स फ्रॉम द टू ग्रीक वर्ड्स डेमोस. डेमोस मीन्स पीपल एंड क्रेटोस मीन्स रूल. Democracy is a form of government in which people rule themselves, either directly or through representatives. Now, further, democracy is a direct democracy. We'll see this part, direct democracy. Every adult citizen votes on every issue on which a decision is to be taken. This system works in a country with small population. Direct democracy works where every adult or the person who is above 18 years, have the right. उनके पास में जो 18 साल से ऊपर हैं उनके पास में पूरे अधिकार होते हैं कि अगर कोई इशू है या कोई बिल है, कोई बात है, तो उस पे वोट डालकर उस बिल को, उस रूल को पास कराना, उसको एक्टिव कराना. फॉर एग्जांपल, कंट्री लाइक स्विट्जरलैंड, दे आर फॉलोइंग डायरेक्ट डेमोक्रेसी. वेयर एज इन रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी लाइक इन आवर इंडिया, वेयर वी सिलेक्ट आवर रिप्रेजेंटेटिव, हम अपने कैंडिडेट को चुनते हैं वोट देके. रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, मोस्ट डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैव दिस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वेयर पीपल इलेक्ट दियर रिप्रेजेंटेटिव्स हु टेक डिसीजंस ऑन दियर बिहाफ. जैसे अगर हम हैं, हमने किसी को सिलेक्ट किया वोट देके, हमने किसी पार्टी के मेंबर को सिलेक्ट किया कि आप हमारे लिए या पब्लिक वेलफेयर में काम करो, तो वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होंगे और वो पार्लियामेंट या संसद में बैठ के रूल्स और रेगुलेशन बनाएंगे जो हम सब के लिए लाभदायक या बेनिफिशियल हो. सो इन इंडिया वी आर फॉलोइंग रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी. Now, representative democracy is also known as parliamentary system. In this, the government is actually run by a prime minister and other ministers who are the member of parliament or legislature. These are the elected member or elected representative by us. In India, we follow parliamentary system, संसद, जिसमें प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और उनका मंत्रिमंडल हमारे और नागरिकों के, citizens के हित में हमारे लिए beneficiary laws and regulations बनाते हैं और country को अच्छी दिशा में चलाने का काम करते हैं. Whereas, presidential system, in this system the president is independent of the legislature and heads of the government. For example, US Donald Trump, currently Donald Trump, he is enjoying this system. He is above the legislature and he is taking his own decision by following certain rules and regulations as per US. Now we'll see the second type of government, that is communist government. In Hindi, Samyavadi Sarkar. Communist government, in general we can say, they believe that there is nothing like private. They believe in public. All the things which is available in the country, that is for public only, no private. They don't follow private system. So we will see here, a communist seeks the abolition of property, whether held by the state or private firms. Communist government jo hoti hai wo
किसी निजीकरण या किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी के खिलाफ और विरुद्ध होती है। वो नहीं मानते कि प्राइवेट ही चलेगा, वो चाहते हैं कि जो चीज़ें हमारी कंट्री में हैं वो हमारे सभी नागरिकों के लिए समान होनी चाहिए। प्राइवेट फर्म्स एंड सिटीजन्स दे वॉन्ट ऑल ऑफ अस टू ओन एवरीथिंग इक्वली। वो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट की ऐसी सोच है, ऐसा काम करने का प्लेटफॉर्म है जहां वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं। किसके लिए? अपने सिटीजन्स के लिए, उस देश के नागरिकों के लिए। ठीक, वो ये नहीं सोचते कि किसी एक ही प्राइवेट सेक्टर के पास में ही सब पूरी ताकत हो, नहीं। वो चाहते हैं जो भी हमारी कंट्री में चीज़ें या रिसोर्सेस अवेलेबल हैं वो हम सब के लिए इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेबल हैं, उन सब पे सभी नागरिकों का, सभी सिटीजन का समान इक्वल अधिकार राइट्स है। एग्जांपल, चाइना फॉलोस कम्युनिस्ट गवर्नमेंट। करंटली प्रेसिडेंट ऑफ चाइना शी जिनपिंग। नाउ थर्ड टाइप ऑफ गवर्नमेंट, अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट। अंडर अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट फ्यू सब कैटेगरीज आर देयर। नाउ विल सी वन बाय वन। फर्स्ट वन वी विल सी मोनार्की। इन हिंदी वी कैन से इट एज अ एक तंत्र। मोनो मीन्स वन, तो एक तंत्र जहां पे किसी एक का ही राज होगा, चाहे राजा हो या रानी। इन दिस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अ मोनार्क मे बी किंग और क्वीन, हैज द एब्सोल्यूट पावर एंड द पावर टू रूल लाइफ। एब्सोल्यूट पावर, पूरी तरीके से अधिकार उन्हीं के हाथ में है, भले वो राजा हो उस कंट्री में या रानी हो। मोनार्की इज जनरली हेरिडिटरी। हेरिडिटरी मीन्स जन्मजात, मीन्स एक पीढ़ी से, उसी परिवार के एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को, दूसरे से तीसरी पीढ़ी को, मीन्स फ्रॉम ग्रैंड पेरेंट्स टू डियर पेरेंट्स, फ्रॉम पेरेंट्स टू डियर चिल्ड्रन। मतलब दादा से उस परिवार के माता पिता को कोई चीज़ मिली विरासत में। इन हिंदी वी नोन एट विरासत, जैसे हमारे खेत वगैरह होते हैं, तो हमारे जो दादा का था तो हमारे पापा का हुआ, हमारे पापा के बाद हमारा, लाइक दिस हेरिडिटरी। नाउ इन लिटिल बिट अबाउट मोनार्क। व्हेन द मोनार्क डाइज द एल्डेस्ट चाइल्ड ऑफ द मोनार्क, यूजुअली द एल्डेस्ट सन, ऑटोमेटिकली बिकम्स द नेक्स्ट रूलर। मोनार्क या किंग के एक्सपायर होने के बाद जो भी पावर्स हैं या राइट्स हैं उस कंट्री के, उसके बड़े बेटे को ऑटोमेटिकली शिफ्ट हो जाते हैं। इन द मोनार्की द मोनार्क डिसाइड्स हाउ मच फ्रीडम द सब्जेक्ट्स विल गेट। नाउ इन मोनार्की क्वीन और किंग हैव द टोटल राइट्स टू डिसाइड वेदर माय सिटीजन will get or will enjoy full freedom or not. They are setting rules. Raja और रानी ही उस country, उस देश के लिए नियम और rules बनाते हैं। In constitutional monarchy, now here difference, little bit different. Monarchy में भी दो type हैं। First one is absolute monarchy, जहाँ पे सिर्फ केवल राजा और रानी का ही एक शासन होगा। But कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की इज द सेकेंड टाइप, अंडर मोनार्की। मोनार्की में ही दो भाग हैं, तो ये दूसरा भाग हम देखेंगे। इन कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की हाउएवर द मोनार्क शेयर्स द पावर विथ द पीपल। इन कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की द मोनार्क शेयर्स द पावर विथ द पीपल, मतलब जहाँ पे दोनों लोग साथ साथ सर्वाइव करेंगे और जो उस कंट्री का रूल्स और रेगुलेशन होगा, कॉन्स्टिट्यूशन होगा, वो मोनार्क को भी मानना पड़ेगा। वो अंधेर नहीं कर सकता, अपने मन से उल्टे सीधे डिसीजन नहीं ले सकता, लोगों को परेशान नहीं कर सकता।
बेस्ट एग्जाम्पल यूनाइटेड किंगडम क्वीन एलिजाबेथ. नाउ स्मॉल हियर मोनार्क. इन दिस टाइप ऑफ गवर्नमेंट मोनार्क किंग और क्वीन हैज द एब्सोल्यूट पावर टू रन द कंट्री. हियर एब्सोल्यूट मोनार्की वी हैव सीन. इन दिस टाइप ऑफ गवर्नमेंट पीपल डू नॉट हैव द राइट्स टू चूज द रूलर्स. उन्हें अपने शासक या राजा रानी को चुनने का अधिकार नहीं होता. किस में? एब्सोल्यूट मोनार्की में. नाउ कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की जस्ट वी हैव सीन वेयर बोथ कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ ऑफ कंट्री एंड मोनार्क फंक्शंस टुगेदर एज पर लॉज एंड रूल्स ऑफ द कंट्री. एग्जाम्पल यूनाइटेड किंगडम. एब्सोल्यूट मोनार्की वेयर ओनली मोनार्क डिसाइड एंड रेगुलेट हिज और हर कंट्री एंड पीपल ऑफ दैट पर्टिकुलर कंट्री. एग्जाम्पल भूटान. भूटान में भी राजा हैं. Now we'll see second type under authoritarian government, that is dictatorship. Dictatorship in Hindi known as तानाशाह, जहाँ पर सिर्फ एक ही person का राज होगा, उसी की चलेगी, मनमाना rule चलेगा. In this form of government, the power to rule people test on one person or a small group of people. सच पावर इज ऑफन ऑब्टेन्ड फोर्सफुली. जबरदस्ती भी हथियाया गया शासन तानाशाही रवैया. अगर कोई करना चाहे तख्ता पलट करने के बाद, जैसे किसी देश का शासन किसी एक व्यक्ति के हाथ में आ जाए और वो अपनी ही चलाने लगे, उल्टे सीधे लॉज बना दे, लोगों को परेशान करने लगे, तो होल फंक्शनिंग इज नोन एज डिक्टेटरशिप. तानाशाही रवैया. इन दिस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ऑल द पावर रेस्ट इन द हैंड्स ऑफ वन पर्सन और अ स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल. एज वी हैव सीन कंट्रीज लाइक इजिप्ट एंड सीरिया हैज दिस फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. बट नाउअडेज वी कैन से नॉर्थ कोरिया, किम जोंग उन. In news channel, sometime you might have seen the North Korean Kim Jong-un. He is also acting as a dictator in North Korea. Very famous, well-known personality Hitler. He was from Germany. He was also a dictator. Now, we'll see. Third form, that is a theocracy government. Theocracy government, a religious form of ruling in which the country is totally subordinated to the religious hierarchy. Dharma Shastra, dharma ke anusar, dharma ke jo head hain, pujari ya monk, unke anusar jo सरकार या रिप्रेजेंटेटिव बनाए जाते हैं टू रन अ कंट्री, दे मेक दियर ओन लॉ एज पर दियर रिलीजन इज नोन एज थियोक्रेसी. नाउ मोर ऑन थियोक्रेसी. द आइडिया दैट गवर्नमेंट आइडियाज आर बेस्ड और फॉलो द बिलीफ ऑफ अ सर्टन रिलीजन. धर्म के अनुसार चलना, धर्म शास्त्रों में कहे गए नियम, रूल्स के अनुसार या रूल अकॉर्डिंग टू रूल्स टू रन अ पर्टिकुलर कंट्री. एग्जाम्पल एन इस्लामिक स्टेट इज अ स्टेट दैट हैज अडॉप्टेड इस्लाम. वी आर जस्ट डिस्कसिंग अबाउट द कंट्रीज विच आर फॉलोइंग थियोक्रेसी, स्पेसिफिकली शरिया लॉ as its foundation for political institutions or laws exclusively and has implemented the Islamic ruling system. Like other countries or other few Islamic countries, they are having their own Sharia law. They have their own book. As per their religion, they follow, they allow the people of that particular country perform daily or routine activity as mentioned their
religious book. A theocracy is a government based on certain religion or belief system. वो धर्म और जो उनकी मान्यताएं हैं उनके अनुसार कार्य करते हैं, काम करते हैं. द रूट वर्ड थियोस मीन्स गॉड. इन अ थियोक्रेसी अ नंबर ऑफ लीडर्स कैन वेरी, चेंज हो सकते हैं, वेरी हो सकते हैं. बट दीज स्पिरिचुअल लीडर्स धर्मगुरु आर सीन एज रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ गॉड. उन्हें भगवान का बंदा या कह सकते हैं रिप्रेजेंटेटिव, प्रतिनिधि, गॉड, भगवान के प्रतिनिधि या अल्लाह के प्रतिनिधि या गॉड के रिप्रेजेंटेटिव के रूप में हम समझ सकते हैं. टिपिकली अ थियोक्रेसी आइदर व्यूज इट्स वन गॉड एंड और इट्स मेनी स्पिरिचुअल रिप्रेजेंटेटिव्स एज द लीडरशिप. नाउ विल सी द लास्ट वन, दैट इज फोर्थ फॉर्म, ओलिगार्ची, वेयर सम पीपल रन द कंट्री और रूल ऑफ फ्यू. रूल ऑफ फ्यू, पावरफुल पीपल, रिच पीपल और इन्फ्लुएंशियल पीपल, जहाँ पे प्रभावी लोगों का ही प्रभुत्व होगा, शासन होगा, उनकी बात सुनी जाएगी, दैट नोन एज ओलिगार्ची. एन ऑर्गेनाइजेशन दैट इज रन बाय अ फ्यू स्पेसिफिक इंडिविजुअल्स. नाउ यू कैन सी इन द फिगर 3 पर्सन एंड अदर साइड ऑन द राइट साइड मोर नंबर ऑफ पर्सन आर देयर. Oligarchy is a society or organization ruled by a small group of people. A small group, छोटे से group, मतलब कम लोगों की जो समूह है उनके द्वारा जो देश पर शासन किया जाता है, देश को control किया जाता है, that comes under oligarchy. Small group of people has power to control the people they rule. In a government structure, the oligarchy can be royal family or while in a business setup, it can be a family which maintains full control of the boards of directors. So, ये हो सकते हैं बहुत बड़े business family वाले, बहुत बड़े वहाँ की royal family हो सकती है जो उस देश पे अपना शासन या प्रभुत्व जमाए बैठी है और कार्य कर रही है. So my dear student, here we completed our definition of government, definition of democracy, types of government, types of democracy, authoritarian government in this lecture. This was the part 1. Now we'll see the part 2 about equality, etc. Thank you, class.